Hello, Vacho. This is Rohitas Rajpal Gintala, and first of all, we are extremely sorry for bit delay in starting this chapter. हालांकि bit delay कहना ठीक नहीं है, काफी ज़्यादा delay हो गया, इस दरमियाँ काफी वक्त निकल गया कि हम class नहीं लेके आ पाए next class अपनी. Actually, there were the several reasons, including the technical reasons that I'm not going to discuss over here because that seems like the excuses. That's why we said sorry in the beginning only. Well, अभी तक हम बात कर चुके हैं about the solutions and about the electrochemistry. ये दो chapter बच्चों हम discuss कर चुके हैं in detail, including the theory as well as the in-text questions. अब बच्चों हमें start करना है the very next unit of the chemistry, that is chemical kinetics. और आज की जो class रहेगी बच्चों, आज की इस class में हम बात करेंगे about the introduction of chemical kinetics. हम बात करेंगे दरअसल chemical kinetics होती क्या है, और उससे पहले बच्चों हम discuss करेंगे कि जो CBSE का curriculum है इस session के लिए, उस curriculum में कौन-कौन से topics हैं जो इस chapter में mention किए गए हैं, जिनकी हमें detail में discuss करनी है. तो आज की इस class का जो agenda रहेगा बच्चों, वो mainly हमारा discussion रहेगा about the curriculum of the chapter and a brief introduction of the chemical kinetics. So without any further delay, let's start the discussion about the curriculum of the chapter. So the very first topic of the chapter that will be discussed after the general introduction, that will be rate of a reaction. अब यहाँ पर बच्चों जो rate word आया है, rate word से हमारा मतलब है speed of a chemical reaction. यानी rate of a reaction से हमारा मतलब है speed of a chemical reaction से. अब ये जो rate of a chemical reaction है, ये दो type से discuss किया जाएगा बच्चों. One is the average rate of a reaction and another one is the instantaneous rate of a reaction. So the first topic of the chapter will be rate of a reaction. उसके बाद बच्चों हम बात करेंगे about the next topic, that will be factors affecting rate of a reaction. Factors affecting rate of a reaction. और उसमें जो mainly factors की हम बात करेंगे, जिन factor की हम बात करेंगे, that will be effect of concentration, temperature and catalyst. So the second topic will be factors affecting rate of a reaction. और जिनमें जिन factors की बात की जाएगी, that will be concentration, temperature and catalyst. अब एक तरह से बात की जाए तो हमारा chapter यही complete हो जाता बच्चों. इस chapter की अगर हम बात करें in short and sweet, इस पूरे chapter में दो ही topic निकल जाते हैं. One is the rate of a reaction and the second one is the factors affecting rate of a reaction. और इसी के साथ ये chapter complete हो जाता है बच्चों. एक तरह से बहुत ही छोटा सा chapter है, but the factors affecting की हम बात करेंगे तो कई सारे सब topics होंगे जिनको हम discuss करेंगे, उनकी भी हम बात कर लेते हैं कि वो कौन-कौन से topics होंगे बच्चों जिनकी हमें बात करनी है. तो बच्चों जब हम factors affecting की बात करेंगे तो कई सारे सब topics को हम discuss करेंगे. So the next topic will be rate low and specific rate constant. The next topic will be rate low and specific rate constant. उसके बाद बच्चों हम बात करें about the next topic. So the next topic will be order and molecularity of a reaction. Order and molecularity of a reaction. वहाँ पर बच्चों हम बात करेंगे order of reaction क्या होता है, और हम बात करेंगे about the molecularity of the reaction की ये क्या होती है. क्लियर. उसके बाद बच्चों हम बात करेंगे, जब हम ऑर्डर की स्टडी करेंगे तो ऑर्डर के अंदर हम बात करेंगे जीरो ऑर्डर की भी हम बात करेंगे, यहां बात करेंगे फर्स्ट ऑर्डर की, तो कई सारे ऑर्डर्स की रिएक्शन की हम बात करेंगे. सो द नेक्स्ट टॉपिक विल बी इंटीग्रेटेड रेट इक्वेशंस एंड हाफ लाइफ. इंटीग्रेटेड रेट इक्वेशन एंड हाफ लाइफ. और ये बच्चों जिनके बारे में डिस्कस की जाएगी, दैट विल बी अबाउट द जीरो ऑर्डर रिएक्शन एंड अबाउट द फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन. ये दो टाइप की रिएक्शंस बच्चों होंगी जिनकी हम इंटीग्रेटेड रेट इक्वेशन ड्राइव करेंगे, और हम बात करेंगे उन रिएक्शंस की हाफ लाइफ की. क्लियर. उसके बाद बच्चों हम बात करेंगे द नेक्स्ट टॉपिक विल बी कॉन्सेप्ट ऑफ कोलिजन थ्योरी. हम बात करेंगे बच्चों अबाउट द कोलिजन थ्योरी की, कोलिजन थ्योरी क्या चीज होती है और उसका रेट पे क्या इफेक्ट पड़ता है. क्लियर. उसके बाद द नेक्स्ट टॉपिक विल बी एक्टिवेशन एनर्जी. हम बात करेंगे अबाउट द एक्टिवेशन एनर्जी. और जब बच्चों हम एक्टिवेशन एनर्जी की बात करेंगे तो उसी के साथ हम थ्रेशोल्ड एनर्जी की भी हम बात करेंगे. तो वहां पर जब हम ये टॉपिक पढ़ेंगे अबाउट द एक्टिवेशन एनर्जी, तो वहां पर एक्टिवेशन एनर्जी की भी बात की जाएगी, और बात की जाएगी उसके साथ थ्रेशोल्ड एनर्जी की भी. क्लियर. उसके बाद एट द एंड हम बात करेंगे अबाउट द आरएनएस इक्वेशन, अबाउट द आरएनएस इक्वेशन. तो बच्चों ये हैं वो तमाम टॉपिक्स जिनके बारे में हमें डिटेल में डिस्कस करना है. अब इन टॉपिक्स को कैसे डिस्कस करना है, इनके बारे में कैसे बातें करनी है, ये सारी बातें बच्चों होती रहेंगी जब ये चैप्टर आगे प्रोसीड होगा. आज की जो क्लास है बच्चों, आज की इस क्लास में हमें मेनली बात करनी है अबाउट द इंट्रोडक्शन ऑफ केमिकल काइनेटिक्स. यानी आज की जो क्लास है बच्चों, वो काइंड ऑफ इंट्रोडक्टरी क्लास है अबाउट द केमिकल काइनेटिक्स की. दरअसल केमिकल काइनेटिक्स होती क्या है और कौन कौन से टॉपिक्स हैं जो यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं. क्लियर. तो बच्चों ये जो टर्म है केमिकल काइनेटिक्स, इस केमिकल काइनेटिक्स टर्म को अगर हम गौर से देखें तो दो वर्ड हमें साफ साफ दिखाई दे रहे हैं. वन इज द केमिकल, अनदर वन इज द काइनेटिक्स. तो ये जो टर्म है बच्चों, इस टर्म में हमें दो वर्ड दिखाई दे रहे हैं.
इंजीनियरिंग, वन इज द केमिकल, अनदर वन इज द काइनेटिक्स. अब जो केमिकल वर्ड है बच्चों, ये जो केमिकल वर्ड है वो रिप्रेजेंट कर रहा है केमिकल रिएक्शन को. द केमिकल वर्ड रिप्रेजेंटिंग केमिकल रिएक्शंस, यानी केमिकल वर्ड केमिकल रिएक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है. और ये जो काइनेटिक्स वर्ड है बच्चों, काइनेटिक्स वर्ड का मतलब होता है डायनेमिक. काइनेटिक्स स्टैंड्स फॉर डायनेमिक, एंड डायनेमिक मीन मोशन. एंड मोशन से हमारा यहाँ पर मतलब है स्पीड. एक स्कूटी आती है ना बच्चों, इस नेम से है ना, तो वो किसको रिप्रेजेंट कर रही है, वो स्पीड को रिप्रेजेंट कर रही है. यानी यहाँ पर हम बात करें केमिकल काइनेटिक्स की, तो इसका मोटा मोटी सिंपल सा मीनिंग निकल के ये आ रहा है कि केमिकल वर्ड रिप्रेजेंट कर रहा है केमिकल रिएक्शन को, और काइनेटिक अल्टीमेटली रिप्रेजेंट किसको कर रहा है, वो रिप्रेजेंट कर रहा है स्पीड को. यानी इस वर्ड की अगर हम बात करें, इस टर्म की बात करें, इसका जो वर्ड मीनिंग निकल के आ रहा है वो क्या निकल के आ रहा है, स्पीड ऑफ ए केमिकल रिएक्शन. यानी इस चैप्टर में हमें मेनली बात किसके बारे में करनी है, हमें मेनली डिस्कस करनी है स्पीड ऑफ ए केमिकल रिएक्शन की. अब ये जो वर्ड है बच्चों स्पीड, स्पीड वर्ड हम जनरली उनके लिए यूज करते हैं कि कोई ऑब्जेक्ट है वो मोशन में है, वहां पर हम जनरली स्पीड यूज कर रहे हैं. अब जब हम केमिकल रिएक्शन की बात कर रहे हैं, तो केमिकल रिएक्शन में हम ये तो बात नहीं कर सकते ना कि कोई दो रिएक्टेंट है, एक रिएक्टेंट भाग रहा है ए और उसके पीछे पीछे रिएक्टेंट बी भागे जा रहा है ना, और वो कोई ऑब्जेक्ट है और उसकी स्पीड की हम बात करें. इसलिए यहां पर जो स्पीड वर्ड है, स्पीड वर्ड की जगह हम कौन सा वर्ड यूज करेंगे केमिकल रिएक्शन के रेस्पेक्ट में, जो स्पीड वर्ड है उसकी जगह हम यूज करेंगे बच्चों रेट टर्म. कौन सी टर्म यूज करेंगे, हम यूज करेंगे रेट टर्म. तो रेट एक तरह से क्या है, रेट एक तरह से स्पीड ही है, बट वो किसकी स्पीड है, वो केमिकल रिएक्शंस की स्पीड है. तो यानी यहां पर जो केमिकल काइनेटिक्स है, केमिकल काइनेटिक्स में हमें मेनली किसके बारे में बात करनी है, हमें मेनली बात करनी है अबाउट द रेट ऑफ ए केमिकल रिएक्शन के बारे में. अब रेट वर्ड का मतलब हमें पता ही है, रेट वर्ड का मतलब है यहां पर क्या है, रेट वर्ड से हमारा मतलब है स्पीड ऑफ ए केमिकल रिएक्शन से. यानी इस केमिकल काइनेटिक्स में हमें मेनली दो ही बातें करनी है, पहली बात रहेगी अब आपकी रेट ऑफ ए केमिकल रिएक्शन, और दूसरी बात रहेगी फैक्टर्स अफेक्टिंग रेट ऑफ ए केमिकल रिएक्शन. यानी रेट ऑफ रिएक्शन क्या होती है और कौन कौन से वो फैक्टर्स हैं जो रेट ऑफ ए रिएक्शन को इफेक्ट करते हैं. जिस दिन ये बातें हो जाएंगी बच्चों, उस दिन आपका चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा. यानी इस पूरे चैप्टर में हमें मेनली दो ही बातें करनी है, पहली बात है कि रेट ऑफ रिएक्शन क्या है, और दूसरी बात है कि वो कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो रेट ऑफ रिएक्शन को इफेक्ट करते हैं और वो किस तरह से इफेक्ट करते हैं. क्लियर? तो ये दो बातें हम जिस दिन कर लेंगे, उस दिन आपका चैप्टर कंप्लीट, बड़ा छोटा सा चैप्टर आपका, बड़ा इजी सा चैप्टर है, इजीली हो जाएगा. क्लियर? तो ये हुआ बच्चों एक तरह से केमिकल काइनेटिक्स का वर्ड मीनिंग. अब यहां से बच्चों हम केमिकल काइनेटिक्स टर्म को डिफाइन कर सकते हैं. वी कैन डिफाइन द केमिकल काइनेटिक्स एज द ब्रांच ऑफ केमिस्ट्री व्हिच डील्स विद द स्टडी ऑफ रेट ऑफ ए केमिकल रिएक्शन, फैक्टर्स अफेक्टिंग द रेट्स एंड द मैकेनिज्म बाय विच द रिएक्शन प्रोसीड इज नोन एज केमिकल काइनेटिक्स. वी कैन डिफाइन द केमिकल काइनेटिक्स एज द ब्रांच ऑफ केमिस्ट्री व्हिच डील्स विद द स्टडी ऑफ रेट ऑफ ए केमिकल रिएक्शन, फैक्टर्स अफेक्टिंग द रेट्स एंड द मैकेनिज्म बाय विच द रिएक्शन प्रोसीड इज नोन एज केमिकल काइनेटिक्स. ये हुई बच्चों बात अबाउट दी डेफिनेशन ऑफ केमिकल काइनेटिक्स की. तो इस तरह से बच्चों हम केमिकल काइनेटिक्स को डिफाइन कर सकते हैं. उससे हमें एक ब्रॉड आइडिया मिल रहा है कि हमें इस पूरे चैप्टर में दरअसल करना क्या है. इस डेफिनेशन को हम गौर से देखें तो दो मेनली टर्म निकल के आ रही है, वन इज द रेट ऑफ रिएक्शन, अनदर वन इज द फैक्टर्स अफेक्टिंग रेट ऑफ रिएक्शन की. और उसी के साथ बच्चों हम बात कर पाएंगे कि कौन सी मैकेनिज्म है जो उस रिएक्शन को प्रोसीड कर रही है. क्लियर? अब ये जो टर्म है बच्चों रेट ऑफ रिएक्शन, इसके बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे जब ये टॉपिक हम उठाएंगे. फिलहाल के लिए हमें ये पता है कि रेट से हमारा मतलब है स्पीड ऑफ ए केमिकल रिएक्शन. और जब स्पीड की बात की जाएगी तो हम बात करेंगे कि कोई रिएक्शन कितनी फास्ट हो रही है या फिर वो कितनी स्लो हो रही है. और इसी बेसिस पे, यानी स्पीड ऑफ रिएक्शन के बेसिस पे, या फिर हम यूं बात करें कि रेट ऑफ रिएक्शन के बेसिस पे, हम केमिकल रिएक्शन को मेनली तीन कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं. जो पहली कैटेगरी है बच्चों, द फर्स्ट कैटेगरी इज द वेरी फास्ट रिएक्शंस. ये वो रिएक्शंस है बच्चों जो काफी फास्ट होती है. फॉर एन एग्जांपल हम बात करें बच्चों कि जब सिल्वर नाइट्रेट की रिएक्शन करवाई जाएगी सोडियम क्लोराइड के साथ, तो आपको तुरंत वहां पर सिल्वर क्लोराइड का प्रेसिपिटेट मिल जाएगा. जब सिल्वर नाइट्रेट की रिएक्शन करवाएंगे सोडियम क्लोराइड के साथ, तो आपको इंस्टेंटली क्या मिल गया, आपको इंस्टेंटली मिल गया वहां पर सिल्वर क्लोराइड का प्रेसिपिटेट. यानी ये एक काफी फास्ट रिएक्शन है. तो इसको हम किस कैटेगरी में रखेंगे, इसको हम रखेंगे वेरी फास्ट रिएक्शंस की कैटेगरी में. तो जो पहली कैटेगरी है बच्चों वो हो गया आपकी वेरी फास्ट रिएक्शंस. फॉर एन एग्जांपल रिएक्शन इन बिटवीन सिल्वर नाइट्रेट एंड सोडियम क्लोराइड. क्लियर?
अब हम बात करें सेकंड कैटेगरी की, तो सेकंड कैटेगरी है बच्चों आपकी वेरी स्लो रिएक्शंस, यानी ये वो रिएक्शंस हैं जो काफी स्लो होती है। फॉर एन एग्जाम्पल हम बात करें बच्चों रस्टिंग ऑफ आयरन, जब हम रस्टिंग ऑफ आयरन की बात करेंगे तो हम बात करेंगे वहां पर कि रिएक्शन काफी स्लो होती है, काफी स्लो होती है बच्चों रिएक्शन, इनको काफी कई आवर्स, कई डेज, कई मंथ्स तक लग जाते हैं इस रिएक्शन को आने में। तो यानी जो रस्टिंग ऑफ आयरन है इसको किस कैटेगरी में रखेंगे हम, इसको हम रखेंगे वेरी स्लो रिएक्शन की कैटेगरी में। तो सेकेंड कैटेगरी होगी बच्चों आपकी वेरी स्लो रिएक्शन। अब हम बात करें बच्चों अबाउट द थर्ड कैटेगरी ऑफ द केमिकल रिएक्शन ऑन द बेसिस ऑफ रेट ऑफ ए केमिकल रिएक्शन। तो तीसरी कैटेगरी जो बच्चों है, जो थर्ड कैटेगरी है, वहां पर वो रिएक्शंस आएंगी, द रिएक्शंस व्हिच आर नीदर वेरी स्लो नॉर वेरी फास्ट बट टेक प्लेस एट द मॉडरेट रेट। यानी ये वो रिएक्शंस है बच्चों, ना तो बहुत स्लो होती है और ना ही बहुत फास्ट होती है, बट एक मॉडरेट रेट से वो होती है, एक मीडियम स्पीड से वो रिएक्शन प्रोसीड होती है। फॉर एन एग्जाम्पल बच्चों हम बात करें कि जो सुक्रोज का हम हाइड्रोलिसिस करवाते हैं तो वो एक मॉडरेट रेट से होता है, वो एक मीडियम स्पीड से होता है बच्चों। तो यानी यहाँ पर जब एग्जाम्पल की बात करेंगे तो एग्जाम्पल आ जाएगा आपका हाइड्रोलिसिस ऑफ सुक्रोज, जहाँ पर आपको ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज एज ए प्रोडक्ट मिलते हैं। तो ये वो रिएक्शन है बच्चों जो ना तो वेरी फास्ट होती है और ना ही वेरी स्लो होती है, बट एक मॉडरेट रेट से वो प्रोसीड होती है। क्लियर? तो ये वो तीन कैटेगरी हुई बच्चों जो हमने डिवाइड की थी ऑन द बेसिस ऑफ रेट ऑफ ए केमिकल रिएक्शन के बेसिस से। जो पहले कैटेगरी थी बच्चों आपके, दैट इज वेरी फास्ट रिएक्शन, जहां पर हमने बात की रिएक्शन इन बिटवीन सिल्वर नाइट्रेट एंड सोडियम क्लोराइड। सेकंड कैटेगरी हमने बात की वेरी स्लो रिएक्शन की, जहां पर हमने बात की रस्टिंग ऑफ आयरन की। और थर्ड कैटेगरी बच्चों आपकी मॉडरेट रेट, जहां पर हमने बात की हाइड्रोलिसिस ऑफ सुक्रोज। क्लियर? तो ये हुई बच्चों आज की क्लास। आज की इस क्लास में हमने मेनली बात की अबाउट द करिकुलम ऑफ द चैप्टर एंड हमने बात की जनरल इंट्रोडक्शन ऑफ केमिकल काइनेटिक्स। तो आज की इस क्लास को बच्चों हम यहीं रोकते हैं, मिलते हैं अगले क्लास में जहां पर हम बात करेंगे अबाउट द रेट ऑफ ए रिएक्शन। क्लियर? सो विद दीज वर्ड्स हैव ए गुड डे, बाय बाय, टेक केयर।